Can you see me and hear me? Can you see me also? Can you hear me? Just wait. Tell me if you can see the slide. Just 1 minute. Just wait for a minute. Just 1 minute, huh? I'm getting the slide. Can you see the slide? Okay, 1 minute. Okay, can you see the slide now? Okay, so maybe I will have to take the lecture without you being able to see me. Okay, so I cannot see you, you cannot see me, but I am taking the lecture. Okay, in between I will try again, but meanwhile I'll take the lecture without the camera. So yesterday we did the germ layers and then we saw that animals can be diploblastic or triploblastic.
जिसमें दो लेयर्स ऑफ सेल्स, एम्ब्रियोनिक सेल्स होंगे विच विल फॉर्म द प्राइमरी जर्म लेयर्स. एंड इन द ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स इन द एम्ब्रियो द सेल्स विल डिवाइड इंटू थ्री लेयर्स बिफोर ऑर्गेनोजेनेसिस स्टार्ट. ऑर्गन्स बनने के बिफोर द ऑर्गन्स ऑर्गन फॉर्मेशन स्टार्ट द एम्ब्रियो एम्ब्रियोनिक सेल्स विल डिवाइड इंटू थ्री लेयर्स. सो दैट इज ट्रिप्लोब्लास्टिक. Okay, so most of the animals can be divided into either diploblastic animals or triploblastic animals. Okay, however, porifera mein the embryo does not get organized like this into two layers or three layers. Okay, it is only an aggregate of cells, so there are no true germ layers. ठीक है, so porifera छोड़ के all other animals are diploblastic or triploblastic. Diploblastic is only two phyla, Ctenophora and Cnidaria. All other phyla, from Platyhelminthes up to chordates and human beings, everybody is triploblastic. Okay, so this we have done yesterday. अभी हम आगे जाते हैं. Now body symmetry. Okay. Now body symmetry means Marathi mein sammiti means regularity or similarity in shape and size or parts of the animal. Okay. So when you cut the animal into two parts, if you get a right half and a left half, and if both the halves are equal, you say that they are symmetrical on the two sides. If you cut the animal in one plane and the two halves, the right and the left, they're equal, then you say that they are symmetrical on the two sides. Okay. ठीक है. Now ऐसे symmetry को we will call bilateral symmetry. I'll just show you. Okay. So यहाँ पे a lobster is shown and उसको we have cut via a plane. ये जो cutting जैसे it's like a glass, it is cutting the animal into a right and a left half, and the plane of cutting is passing through the head and the tail through an axis, through a middle axis which is craniocaudal. A craniocaudal axis से अगर काटा, then you can get two equal halves, a right half and a left half. This is called bilateral symmetry. Okay, but when you try to cut a poriferan, means a sponge, just a minute, this is an example of a sponge. If you try to cut the sponge into two halves in any direction, in any plane, तो कभी भी आपको दो इक्वल हाफ्स नहीं मिलेंगे. द टू हाफ्स विल बी अनइक्वल. ओके, बिकॉज द शेप इज इरेग्युलर. थ्री डायमेंशन में उसका शेप इरेग्युलर है. सच एनिमल्स आर कॉल्ड एसिमेट्रिकल. सो पोरिफेरा आर एसिमेट्रिकल एनिमल्स. ठीक है, अब इनके बीच में इफ यू सी, वन मिनट, दिस इज अ पॉलिप और अ हाइड्रा. एंड यहां क्या दिखाया है, देर आर कट्स शोन थ्रू द एनिमल इन मल्टीपल डिफरेंट वर्टिकल प्लेन्स. ये एक प्लेन है, ये दूसरा प्लेन है, ऐसे अलग अलग प्लेन में आप एनिमल को काट सकते हो. एंड व्हेन यू कट देम इन डिफरेंट प्लेन्स, कोई भी प्लेन में आप उसको काटोगे तो यू विल गेट टू डिफरेंट हाफ्स, टू इक्वल हाफ्स. सच सिमेट्री इज कॉल्ड रेडियल सिमेट्री. रेडियल सिमेट्री में कोई भी एनिमल को आप कोई भी वर्टिकल प्लेन में काटो तो आपको दो इक्वल हाफ मिलेंगे. ओके, सो दिस इज कॉल्ड अ रेडियल सिमेट्री. नाउ राइट साइड में देखो, देर इज अ स्टार फिश. यू कैन कट द स्टार फिश इंटू टू इक्वल हाफ ओनली इफ the line is passing through this, the line of cutting is passing through this axis or through this axis
और थ्रू दिस एक्सिस, मतलब आप उसको 5 डिफरेंट प्लेन्स में काट सकते हो, तो आपको 2 इक्वल हाफ्स मिलेंगे. सो दिस इज द टाइप ऑफ रेडियल सिमेट्री वेयर द एक्सिस, जो आप प्लेन जो काट कट कर रहे हो, द एनिमल द प्लेन इज पासिंग थ्रू द रेडियस ऑफ द एनिमल, सो इट इज कॉल्ड अ रेडियल सिमेट्री. ओके, नाउ कमिंग बैक टू दिस, यहां आपने देखा रेडियल सिमेट्री में दैट द प्लेन विच इज कटिंग द एनिमल इंटू 2 हाफ्स, इट इज पासिंग थ्रू अ वर्टिकल प्लेन, एंड दैट प्लेन इज पासिंग थ्रू दिस पॉइंट विच इज द माउथ ऑफ द हाइड्रा एंड अ पॉइंट ऑन द लोअर साइड. ओके, एंड इट इज दैट एक्सिस इज कॉल्ड द ओरल एब ओरल एक्सिस. तो ये वर्टिकल प्लेन है, अगर वो ओरल एब ओरल एक्सिस के थ्रू पास होता है तो आप एनिमल को कोई भी जगह से काटो, कोई भी प्लेन में काटो, यू विल गेट 2 आइडेंटिकल हाफ्स. सो दैट इज कॉल्ड अ रेडियल सिमेट्री. ठीक है, अब उसके बारे में हम पढ़ते हैं. सो एसिमेट्रिकल एनिमल्स, मतलब असममित, सॉरी आई एम नॉट गुड एट मराठी, तो असममित मीन्स एसिमेट्रिकल एनिमल्स, दे आर मोस्ट प्रिमिटिव, मतलब सबसे पुराने एनिमल्स एसिमेट्रिकल हुआ करते थे. कौन से? पॉलीफेरा. देर इज कंप्लीट एब्सेंस ऑफ सिमेट्री, सम्मिति बिल्कुल नहीं है, एंड द एनिमल कैन नॉट बी डिवाइडेड इंटू 2 इक्वल हाफ्स अलॉन्ग एनी प्लेन. कोई भी तरह से काटोगे तो आपको 2 इक्वल हाफ्स नहीं मिलेंगे. एनिमल्स कौन से है? पॉलीफेरा. ओके, अब और एक यहां एग्जाम्पल दिया है, एडल्ट गैस्ट्रोपोड्स, मतलब स्नेल्स. इफ यू रिमेम्बर, स्नेल्स वैसे सीधे होते हैं लेकिन उनकी अपर बॉडी उसके शेल में होती है, एंड द शेल इज स्पाइरली शेप्ड. तो द लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी, दैट इज उसका फुट टू हेड एंड टेल देखोगे, देन दैट इज एक्चुअली सिमेट्रिकल. लेकिन उसका जो ऊपर का अपर बॉडी है, द बैक, इट इज कॉल्ड द विसरल हम्प, जिसके अंदर उसके ऑर्गन्स होते हैं, वो ऐसा टेढ़ा मेढ़ा घूम के उसके शेल में घुस जाता है, विच मीन्स इट बिकम्स एसिमेट्रिकल. सो बिफोर द शेल डेवलप्स, जो लार्वा होता है और यंग एडल्ट होता है स्नेल का, उसका शेल नहीं होता है, फिर धीरे धीरे डेवलप होता है. जब तक उसका शेल नहीं है तब तक वो बायोलैटरली सिमेट्रिकल है, लेकिन बाद में उसका जब बॉडी वो शेल के अंदर घुसता है तो वो भी एसिमेट्रिकल हो जाता है. ओके, सो यू हैव स्पॉन्जेस विच आर एसिमेट्रिकल, देन एडल्ट गैस्ट्रोपोड्स, और एक एग्जाम्पल है दैट इज एडल्ट यूरोकॉर्डेट्स. दीज आर कॉर्डेट एनिमल्स बट वेरी प्रिमिटिव कॉर्डेट एनिमल्स, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे. ओके, सो यू मस्ट रिमेम्बर दीज 3 एग्जाम्पल्स आर एसिमेट्रिकल एनिमल्स. लेकिन अगर पूरा फाइलम आप देखोगे एसिमेट्रिकल, देन द ओनली फाइलम इज पॉलीफेरा और स्पॉन्जेस. ओके, नाउ रेडियल सिमेट्री, इट इज ऑल्सो कॉल्ड मोनोएक्सियल हिटरोपोलर सिमेट्री. मोनोएक्सियल क्यू? यहाँ पे आप देखोगे अलग अलग प्लेन्स दिखाए हैं, एंड हर एक प्लेन पासिस थ्रू द सेम एक्सिस, दैट इज द ओरल एबोरल एक्सिस. मतलब अगर आपके अलग अलग प्लेन एक ही एक्सिस में से, मतलब मोनोएक्सियल प्लेन्स हो, तो कोई भी पोलारिटी में उसको आप काटो, यू विल गेट 2 सिमेट्रिकल हाफ्स. सो इट इज कॉल्ड मोनोएक्सियल हेटरोपोलर सिमेट्री. ठीक है, द बॉडी कैन बी डिवाइडेड इंटू 2 आइडेंटिकल हाफ्स बाई डिवाइडिंग द बॉडी इन एनी नंबर ऑफ मल्टीपल रेडियल प्लेन्स पासिंग थ्रू द सेंट्रल एक्सिस ऑफ द बॉडी. तो सेंट्रल एक्सिस को बोलते हैं ओरल एब ओरल एक्सिस. एब ओरल मतलब ओरल के सामने वाला. एग्जाम्पल सिलेंड्रेट्स, मतलब निडेरिया, एंड टीनोफोर्स. फिर हमने देखा इकानोडर्म्स, जैसे स्टारफिश में यहाँ पे देखा था एग्जाम्पल, दे कैन बी डिवाइडेड इंटू 2 इक्वल हाफ्स इन 5 डिफरेंट रेडियल प्लेन्स. तो ये पेंटा रेडियल हो गया. सो पेंटा रेडियल इज अ टाइप ऑफ रेडियल सिमेट्री
जहां एनिमल को आप सिमेट्रिकली काट सकते हो ओनली इन 5 रेडियल प्लेन्स, लेकिन हाइड्रा को आप इन्यूमरेबल कितने भी प्लेन्स में काटो आपको 2 हाफ्स मिलेंगे, प्रोवाइडेड द प्लेन ऑफ कटिंग पासिस थ्रू वन सिंगल एक्सिस, दैट इज द ओरल एबोरल एक्सिस। ठीक है, अब यहां पे लिखा है टीनोफोरा में बाई रेडियल, टीनोफोरा में बाई रेडियल लिखा है, ये है मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगा। ओके, सो जैसे पेंटा रेडियल है या पेंटामेरस रेडियल सिमेट्री आपको इकानोडम में मिलता है, वैसे टीनोफोरा में बाई रेडियल मिलता है, मतलब आप उसको कोई भी 2 प्लेन में काटोगे आपको 2 इक्वल हाफ मिलेंगे। वाई दिस, मैं अभी आपको आई विल शो द फिगर ऑफ टीनोफोरा, देन यू विल अंडरस्टैंड। ओके, सो आई होप यू अंडरस्टूड व्हाट इज रेडियल सिमेट्री। ओके, ओरल मतलब क्या? ओरल मतलब माउथ, माउथ का एडजेक्टिव है ओरल, कुछ भी आपको इफ यू वांट टू से एनीथिंग रिलेटिंग टू द माउथ तो आप उसे ओरल करोगे, और हाइड्रा का माउथ ये ऊपर की तरफ होता है और उसका ऑपोजिट एंड मतलब एब ओरल, तो हम ये ओरल एब ओरल एक्सिस की बात कर रहे हैं। ठीक है, इसमें अगर आप देखोगे तो ये जो इकानोडम है ये उसका डोर्सल सरफेस है, ऊपर का सरफेस है, उसका माउथ यहाँ होता है बराबर सेंटर में। सो ये जो पॉइंट है दैट इज द एक्सिस, दैट एक्सिस इज ऑल्सो पासिंग थ्रू द ओरल एब ओरल एक्सिस। ठीक है, सो दैट इज द ओरल एब ओरल एक्सिस। अभी बाइलैटरल, नाउ डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स तक जो था, ये ऊपर वाले जो रेडियल एनिमल्स हैं मोस्ट ऑफ देम वर डिप्लोब्लास्टिक, मतलब टीनोफोरा एंड निडेरिया, लेकिन उसके बाद जो डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स आए तो उसके बाद ऑल एनिमल्स बिकेम बाइलैटरली सिमेट्रिकल, मतलब बाइलैटरलिज्म मतलब बाइलैटरल होना ये एक एडवांस्ड फीचर है। व्हाई वी विल सी। इन एनिमल्स हुज बॉडी कैन बी डिवाइडेड इनटू आइडेंटिकल राइट एंड लेफ्ट हाफ्स, राइट एंड लेफ्ट हाफ्स व्हेन डिवाइडेड बाय वन सिंगल मीडियन वर्टिकल प्लेन, बाय वन सिंगल मीडियन वर्टिकल प्लेन, ये एक सिंगल प्लेन की बात कर रहे हैं जो हेड और टेल से निकल रही है। ओके, पासिंग द सेंट्रल दैट इज एंटीरो पोस्टीरियर एक्सिस ऑफ द बॉडी, एंटीरो पोस्टीरियर एक्सिस ऑफ द बॉडी और द क्रेनियो कॉडल एक्सिस ऑफ द बॉडी, क्रेनियो कॉडल एक्सिस ऑफ द बॉडी, इट इज ऑल्सो कॉल्ड, अब ये वर्ड अलग अलग वर्ड आपको याद रखने, मिड सजाइटल एक्सिस। ये मिड सजाइटल मतलब क्या? अब जब एनाटॉमी स्टडी करते हो फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन बींग्स की, तो आपको बॉडी को अंदर से भी देखना है, अंदर से देखना है तो आपको बॉडी को काटना पड़ेगा। ओके, तो यू कैन कट द बॉडी इन डिफरेंट वेज टू स्टडी द इंटरनल स्ट्रक्चर एनेटमी। जब आप बॉडी को ये प्लेन में काटते हो इट इज कॉल्ड द नोज एंड ऑक्सीपुट, ये प्लेन में आप काटोगे देन दिस इज द सजाइटल एक्सिस ऑफ द बॉडी, उसके नाम सजाइटल दिया है। जब आप ऐसे काटोगे बॉडी को वेर यू गेट अ फ्रंट एंड अ बैक हाफ, मतलब द एक्सिस शुड पास बिटवीन द 2 ईयर लोब्स, तो उसको कोरोनल सेक्शन बोलते हैं। जब आप बॉडी को ऐसे काटोगे हॉरिजॉन्टल प्लेन में देन यू कैन डिवाइड द बॉडी इन द अपर हाफ एंड लोअर हाफ। ठीक, तो ऐसे सेक्शन को ट्रांसवर्स सेक्शन कहते हैं। ठीक है, सो नाउ व्हेन यू कट द एनिमल इन द सजाइटल सेक्शन, मतलब फ्रॉम द नोज बैकवर्ड्स, तब आपको इक्वल राइट और लेफ्ट हाफ मिलेंगे, राइट? लेकिन क्या आप बॉडी को ऐसे काटोगे बराबर बीच में से, तो अपर इक्वल टू लोअर हाफ मिल दी, अपर हाफ भी लोअर टू इक्वल हाफ, अगर आप हॉरिजॉन्टल प्लेन में काटोगे तो विल द लोअर हाफ बी इक्वल टू द अपर हाफ। समझो हमने स्टमक के लेवल पे एक हॉरिजॉन्टल किया, राइट? तो इट विल नॉट बी इक्वल हाफ क्योंकि ऊपर फेस है नीचे पैर है, तो दे विल नॉट बी इक्वल हाफ। ठीक है, सो दैट इज वाई एक ही प्लेन ऐसा है
जिसके थ्रू आप कट करोगे तो आपको एक राइट और लेफ्ट इक्वल हाफ मिलेगा। सो सॉरी, वेरी वेरी सॉरी। ठीक है, सो बाइलेटरल सिमेट्री एडवांस एनिमल्स में मिलती है जो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, एंड देन देयर बॉडी डिवाइड्स इज मेड इन सच अ वे कि आप उसको दो हाफ में, राइट और लेफ्ट हाफ में डिवाइड कर सकते हो, एंड द प्लेन ऑफ डिविजन इज अ मिड सजाइटल सेक्शन, दैट मीन्स इट इज अ क्रेनियो कॉडल प्लेन जिसके थ्रू वो पास हो रहा है। तो पहले एनिमल्स जो ट्रिप्लोब्लास्टिक थे, देवर प्लैटीहेल्मिन्थेस, एंड प्लैटीहेल्मिन्थेस से लेके कॉर्डेट्स तक ऑल एनिमल्स आर बायलैटरली सिमेट्रिकल। इसमें कुछ एक्सेप्शंस है, जैसे एडल्ट स्नेल्स की हमने बात की, तो लार्वा ऑफ द स्नेल जब वो शुरुआत में छोटा होता है शेल बनने के पहले, तो वो बायलैटरल होता है बिकॉज वो ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल है। स्नेल मतलब मोलस्क। लेकिन जैसे मैंने ऊपर बताया, जब उसका बॉडी शेल के अंदर घुसता है तब वो एसिमेट्रिकल बन जाता है। ओके, सो एक्सेप्शंस कौन से बायोलेटरल सिमेट्री में? एडल्ट स्नेल्स है, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है फिर भी एसिमेट्रिकल होते हैं। फिर एडल्ट इकानोडर्म्स, इकानोडर्म्स भी ट्रिप्लोब्लास्टिक है, लेकिन आपने ऊपर देखा उसमें पेंटारेडियल सिमेट्री होती है। इकानोडर्म के लार्वा देखोगे आप, लार्वा तो वो भी बायलैटरली सिमेट्रिकल होते हैं, मतलब एम्ब्रियो बायलैटरली सिमेट्रिकल होता है, और जब वो डेवलप होते हैं तो पेंटारेडियल सिमेट्री में हो जाता है। सो दैट इज ऑल्सो एन एक्सेप्शन। द लास्ट एक्सेप्शन इज यूरोकॉर्डेट्स, ये दे आर द मोस्ट प्रिमिटिव कॉर्डेट्स, वो भी पूरी तरह एसिमेट्रिकल होते हैं। ओके, सो व्हेन यू आर आस्क्ड बायलैटरल सिमेट्री यू मस्ट नो You can cut the body in only one plane in two equal halves, the left and the right. One, कौन से animals bilaterally symmetrical होते? Advanced animals. कितने advanced? All those animals who are triploblastic, they will be bilaterally symmetrical. उसके exceptions क्या है? ये तीन आपको मालूम होना चाहिए. Okay, so that is about bilateral symmetry. Now, what is an entemer? जब भी आप कोई भी एनिमल को दो इक्वल हाफ में काटते हो, जैसे बायलैटरल एनिमल को आपने राइट और लेफ्ट में काटा, तो द टू पार्ट्स आर इक्वल टू ईच अदर, तो बोथ दीज इक्वल पार्ट्स आर कॉल्ड एंटीमर्स ऑफ ईच अदर, दे आर एंटीमर्स ऑफ ईच अदर, मतलब दे आर मिरर इमेज ऑफ ईच अदर। ओके, अब एक्चुअली अगर देखोगे तो हमारे राइट हमारा राइट हाथ और लेफ्ट हाथ एग्जैक्टली सेम नहीं होता है। ओके, लेकिन बहुत डिटेल में नहीं देखोगे तो इक्वल दिखेगा। इनफैक्ट हमारे दोनों कान भी बिल्कुल सेम नहीं होते, हमारी आंखों में भी हल्का सा फर्क होता है। सो वी आर नॉट टॉकिंग ऑफ दोस एब्सोल्यूट माइनर डिफरेंसेस, हम ग्रॉस डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं। सो व्हेन यू हैव अ बायलैटरल एनिमल, जैसे इंसान है, तो उसका राइट हाफ और लेफ्ट हाफ देखोगे तो ईच हाफ इज अ मिरर इमेज ऑफ ईच अदर, एंड ऐसे मिरर इमेज को एंटीमर्स बोलते हैं। ओके, so that was about symmetry. तो हमने दो points किए या दो character study किए। पहला किया हमने germ layers, मतलब animals में germ layers होते हैं और या नहीं होते, और अगर नहीं होते तो diploblastic या triploblastic होता है, और उसके हमने examples देखे animals के। okay? then we saw symmetry. symmetry में हमने क्या देखा? animals can be asymmetrical, रेडियली सिमेट्रिकल और बायलैटरली सिमेट्रिकल। उसमें सबसे एडवांस होता है बायलैटरली सिमेट्रिकल। कौन से एनिमल्स बायलैटरली सिमेट्रिकल होते हैं? ऑल एनिमल्स विच आर ट्रिप्लोब्लास्टिक फ्रॉम प्लैटीहेल्मिन्थेस टू कॉर्डेट्स। उसमें हमने तीन एक्सेप्शन देखे। ठीक है, नाउ नेक्स्ट पॉइंट इज लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, ये हम करेंगे ब्रेक के बाद। बी 358 हुआ है, 405 को वी विल ज्वाइन अगेन। ओके, वी विल ज्वाइन एट 405। वी डू द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बट वी विल डू एट 405। ओके।
पोस्टपोन हो रहा है अगस्त 15 के बाद। मैडम हम बाद में 15 अगस्त के बाद, 15 अगस्त के बाद।
Can you hear me? I'm getting the slide. Just for a minute. Now, can you see the slide? Okay, now we'll do one more point of classification, that is levels of organization. Okay, level of organization matlab kya? ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक और लार्वल डेवलपमेंट, जब लार्वा या एम्ब्रियो डेवलप होता है कोई भी एनिमल का, तो इट फॉर्म्स जर्म लेयर्स, उसके हिसाब से हम उसको डिप्लोब्लास्टिक या ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं. ओके, दैट इज वन. ठीक है, और एक बार जर्म लेयर्स बनने के बाद ऑर्गेनोजेनेसिस होता है, मीन्स द ऑर्गेनिज्म गेट्स ऑर्गेनाइज इन टू डिफरेंट टिश्यूज, ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम्स. ओके, सो द सेल्स ऑफ द जर्म लेयर्स get organized into different levels of development. Okay, ye organization, this organization is important for development of the anatomy and physiology of the organisms. Okay, kyunki sirf do layer ya teen layer ban ke kaam nahi chalta, usko aage ja ke tissues aur organs banane hain. Okay, now even unicellular organisms jaise monera hote, they are also organized. लेकिन उनका जो ऑर्गेनाइजेशन होता है बहुत वो प्रिमिटिव लेवल पे होता है. हम अभी डिस्कस क्या कर रहे हैं, एनिमल्स का ऑर्गेनाइजेशन, एनिमल्स के अंदर बॉडी में ऑर्गेनाइजेशन कैसे होता है. बट वी विल कंपेयर दिस विथ आल्सो द ऑर्गेनाइजेशन इन द मोनेरा. तो मोनेरा में क्या होता है, मोनेरा में जो ऑर्गेनाइजेशन है इट इज कॉल्ड प्रोटोप्लाज्मिक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ओके, सो यहाँ पे आई जस्ट शो यू. One minute. Here right side में ऊपर एक बैक्टीरियम दिखाया है with multiple cilia and a flagellum. तो आप क्या देख रहे हो कि पूरा ऑर्गेनिज्म कैसा है, पूरा ऑर्गेनिज्म इज यूनिसेल्यूलर, मतलब ये एक सेल का या यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है. अब ये ऑर्गेनिज्म में बहुत सारे अलग अलग फंक्शंस होते हैं, जैसे एनर्जी प्रोडक्शन होता है, कभी फोटोसिंथेसिस भी होता है कुछ बैक्टीरिया में, रिप्रोडक्शन होता है, प्रोटीन्स आर फॉर्म्ड, सो मेनी फंक्शंस हैपन इन द बैक्टीरिया इन दैट सिंगल सेल. लेकिन जो भी चीज होता है वो विद इन द सिंगल सेल होता है, विच मीन्स ऑल द एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी इज ऑर्गेनाइज्ड विद इन दैट वन सिंगल सेल. सो हम क्या बोलेंगे, दैट इन अ यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म द लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इज प्रोटोप्लाज्मिक, मतलब जो भी कुछ होता है वो इसके प्रोटोप्लाज्म के अंदर ही ऑर्गेनाइज हो चुका है. ओके, बट व्हेन यू सी द नेक्स्ट ऑर्गेनिज्म, यहां वी आर शोइंग यू अ प्रोटिस्ट, दैट इज अ पैरामीशियम. तो पैरामीशियम भी यूनिसेल्यूलर है, लेकिन उसके सेल्स के अंदर देर आर डिफरेंट ऑर्गेनल्स एंड द न्यूक्लियस इट इज यूकैरियोटिक. ओके, तो उसके एक सिंगल सेल, एक तो उसका सिंगल सेल बड़ा होता है और वो सेल के अंदर देर इज कंपार्टमेंटलाइजेशन, मतलब अलग अलग ऑर्गेनल्स बने हैं
जो उसके प्रोटोप्लाज्म को अलग अलग कंपार्टमेंट्स में डिवाइड करते हैं। जैसे न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियर मटेरियल और न्यूक्लियर फंक्शंस उसके होंगे इनसाइड द न्यूक्लियस। फिर यहाँ पे एक वैक्यूल दिखाया है तो वैक्यूल में डाइजेशन होगा फॉर एग्जाम्पल। फिर माइटोकॉन्ड्रिया होगा एनर्जी बनाने के लिए, सो एनर्जी प्रोडक्शन विल हैपन इन अनदर ऑर्गेनेल दैट इज अ माइटोकॉन्ड्रियल। मतलब व्हाट, बॉडी के जो अलग अलग रिक्वायर्ड फंक्शंस है वो प्रोटोप्लाज्म में ना होकर अलग अलग कंपार्टमेंट्स में या ऑर्गेनेल्स में होते हैं। इससे क्या होता है, जब एनर्जी प्रोडक्शन माइटोकॉन्ड्रिया में चल रहा है तो इट डजंट मैटर के साथ ही साथ में न्यूक्लियस डिवाइड होकर रिप्रोडक्शन भी कर रहा है। देर इज नो ओवरलैपिंग और कन्फ्यूजन बिटवीन टू फंक्शंस। एक तरफ ये माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी बना रहा है तो डजंट मैटर अगर वैक्यूल में फूड डाइजेस्ट हो रहा है, तो वो अपना अपना काम अलग अलग ऑर्गेनल्स अपने आप करेंगे विदाउट डिस्टर्बिंग द रेस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म, है ना। लेकिन ऊपर बैक्टीरिया में क्या होता था, जो भी कुछ होता है वो एक ही साथ में होता है, इसलिए यूजुअली बैक्टीरिया एट अ टाइम एक ही काम कर पाते हैं। जैसे जब डिवाइड हो रहे तो बाकी सब चीजें बंद हो जाती है, या फोटोसिंथेसिस कर रहे एक्टिवली तब डिवाइड नहीं हो पाते, या एनर्जी प्रोडक्शन जब ज्यादा जरूरत है तब वो डिवीजन नहीं कर पाते। सो यूजुअली दे कैन डू वन मेन फंक्शन एट वन टाइम। इससे क्या होता है, इट हैज अ लिमिटेशन कि वो कितना जिएगा कैसे जिएगा, क्योंकि एट अ टाइम एक ही चीज कर सकता है। ओके, बट इन यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स इवन दो दे आर यूनिसेल्यूलर, उनका ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है कि कुछ चीजें भले साइटोप्लाज्म में हो बट अदर थिंग्स आर हैपनिंग इन द ऑर्गेनेल्स। सो प्रोटिस्ट आर सेड टू बी हैविंग प्रोटोप्लाज्मिक एंड ऑर्गेनेल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ओके, सो सबसे प्रिमिटिव है प्रोटोप्लाज्मिक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो मोनेरा में होता है, और प्रोटिस्ट में होता है प्रोटोप्लाज्मिक एंड ऑर्गेनेल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, नाउ प्रोटिस्ट के बाद आपको मालूम है इवॉल्व होके एनिमल्स प्लांट्स और फंगाई बने। प्रोटिस्ट वाज यूनिसेल्यूलर यूकैरियोटिक सेल्स, उसके बाद मल्टीसेल्यूलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स बने जैसे फंगाई, प्लांट्स एंड एनिमल्स। ओके, वी आर टॉकिंग अबाउट एनिमल्स नाउ। तो एनिमल्स में ऑर्गेनाइजेशन कैसे होता है अपनी बॉडी में। ओके, सो देखो ये ब्लू में दिखा है, CLOO means cellular level of organization. So the most primitive level, सबसे basic level of organization जो आप animals में देखोगे वो porifera में मिलेगा, porifera में। It is called the cellular level of organization. Means इसकी body में cells होते हैं, लेकिन वो cells इकट्ठा होकर tissues नहीं बनाते, बस अलग अलग type के cells इकट्ठा होकर एक organism बन जाता है, and उसके details हम आगे करेंगे। फिर मोर एडवांस एनिमल्स आप देखोगे तो उसमें टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। ये कौन से एनिमल्स है, निडेरिया एंड टीनोफोरा। हमने ऊपर देखा निडेरिया एंड टीनोफोरा डिप्लोब्लास्टिक भी होते हैं और उसमें रेडियल सिमेट्री भी होती है। तो वी कैन से के एनिमल्स विच आर डिप्लोब्लास्टिक एंड दे हैव रेडियल सिमेट्री, दे आर ऑर्गेनाइज अप टू टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। मतलब उसके बॉडी में सेल इकट्ठा होकर अलग अलग टिश्यूज बनाएंगे और वो टिश्यूज अलग अलग काम करेंगे। आप और एडवांस्ड जाओगे तो नेक्स्ट लेवल मिलेगा आपको प्लैटीहेलमिंथस। इसमें क्या होता है, टिश्यूज इकट्ठा होंगे, दे विल कम टूगेदर एंड फॉर्म कॉम्प्लेक्स ऑर्गन्स टू परफॉर्म मोर कॉम्प्लेक्स रोल्स। जैसे हमारे फॉर एग्जाम्पल स्टमक है, तो हमारा स्टमक क्या रोल करता है, वॉट इज द रोल ऑफ आवर स्टमक, टेल मी वॉट इज द रोल ऑफ आवर स्टमक, डाइजेशन। उसके अलावा और कुछ, डाइजेशन के अलावा और कुछ करता है, एनीथिंग अदर देन डाइजेशन। डाइजेशन तो इंटेस्टाइन भी करता है ना, तो स्टमक अलग से क्या करता है, बोलो, डाइजेशन छोड़ के और क्या करता है।
स्टोरेज ऑफ फूड, वेरी गुड, टेम्पररी स्टोरेज ऑफ फूड. ओके, सो ये दूसरा फंक्शन हो गया. थर्ड इज किलिंग ऑफ बैक्टीरिया, वेरी गुड. तो एसिड से बैक्टीरिया किल हो जाते हैं, मतलब फूड को डिसइंफेक्ट करता है. चौथा वो मस्कुलर एक्शन से चर्निंग ऑफ फूड या मिक्सिंग ऑफ ग्लैंड से मिक्सिंग ऑफ फूड करता है, विच मीन्स इट डज फोर मेन फंक्शंस. पहला है किलिंग ऑफ द बैक्टीरिया बिकॉज ऑफ द एसिड. तीसरा है एक्टिवेशन ऑफ एंजाइम्स, हाइड्रोक्लोरिक एसिड की वजह से एसिडिक पीएच होता है, तब जाके सब एंजाइम्स एक्टिवेट होते हैं. तीसरा होता है चर्निंग ऑफ द फूड. फोर्थ इज स्टोरेज ऑफ द फूड. जब तक इंटेस्टाइन में डाइजेशन नहीं हो गया तब तक नया अनडाइजेस्टेड फूड आगे नहीं भेजना. एंड देन लास्ट इज पेरिस्टाल्सिस. एक बार थोड़ा बहुत डाइजेस्ट हो जाता है, बैक्टीरिया मर जाते हैं, फूड डिसइनफेक्ट हो जाता है, फिर थोड़ा थोड़ा करके आगे इंटेस्टाइन में भेजना है ना. सो इट परफॉर्म्स मल्टीपल डिफरेंट फंक्शंस विच आर पार्ट ऑफ डाइजेशन. ओके, अब इसमें जो मिक्सिंग ऑफ फूड है दैट हैपेंस बिकॉज ऑफ द मस्कुलर एक्टिविटी, तो उसको मसल टिश्यू चाहिए. ठीक है, फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड चाहिए अंदर, एसिडिक पीएच, तो दैट इज सिक्रीटेड बाय द ग्लैंड्स. तो ग्लैंड्स आर मेड अप ऑफ एपिथीलियम, तो एपिथीलियल टिश्यू चाहिए. अब मसल्स को या ग्लैंड्स को काम करवाना है तो नर्व्स चाहिए, मतलब नर्वस टिश्यू चाहिए. और ये पूरा जो ऑर्गन है उसको पकड़ के रखने के लिए कनेक्टिव टिश्यू चाहिए, सो दैट इट विल स्टे लाइक एन ऑर्गन. सो इफ यू रियलाइज एक स्टमक में चार टाइप के टिश्यूज आके चारों मिलके अलग अलग काम करते हैं. ओके, सो टिश्यूज विल बिकम ऑर्गेनाइज्ड और डिफरेंट टिश्यूज विल कम टूगेदर एंड फॉर्म एन ऑर्गन विच कैन परफॉर्म मल्टीपल फंक्शंस. तो उसको बोलते हैं ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. अब ये आपको कुछ प्लैटी हेलमिंथिस में मिलेगा. इनफैक्ट आप आगे देखोगे कि प्लैटी हेलमिंथिस कुछ है जो ऑर्गन लेवल जितने ऑर्गेनाइज है, लेकिन कुछ प्लैटी हेलमिंथिस और थोड़े ऑर्गेनाइज होते हैं एंड दे आर कॉल्ड एनिमल्स विथ ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, मीन द मोस्ट एडवांस एनिमल्स. ऑर्गन सिस्टम मतलब क्या? हियर डिफरेंट ऑर्गन्स विल कम टूगेदर टू परफॉर्म मल्टीपल फंक्शंस ऑफ अ सिस्टम. जैसे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है तो उसमें मल्टीपल ऑर्गन्स है, जैसे एक माउथ है दैट इज फॉर इनटेक ऑफ फूड, मैस्टिकेशन, मिक्सिंग ऑफ सलाइवा. उसके बाद फैरिंग्स है फॉर स्वॉलोइंग ऑफ फूड, देन ईसोफेगस है फॉर पैसेज ऑफ फूड. स्टमक हमने डिस्क्राइब किया उसका क्या फंक्शन है. फिर इंटेस्टाइन है मेनली फॉर डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड. आखिर में लार्ज इंटेस्टाइन एंड रेक्टम, दैट इज फॉर एक्सक्रीशन ऑफ अनडाइजेस्टेड मटीरियल. तो ये जो डाइजेशन वाला काम है उसमें बहुत सारे रिलेटेड फंक्शंस है, इनटेक से लेके इजेशन तक, निकालने तक. उसमें एब्जॉर्प्शन आता है, मिक्सिंग आता है, स्टोरेज आता है, किलिंग ऑफ बैक्टीरिया. सो मेनी डिफरेंट फंक्शंस हैव टू बी फॉर्म्ड और हर एक फंक्शन के लिए देयर इज अ डिफरेंट ऑर्गन. तो जब अलग अलग ऑर्गन्स मिलके एक मेजर काम करते हैं और वो मेजर काम मतलब जो डाइजेशन और इनटेक ऑफ फूड है उसमें देर आर सब फंक्शंस, सो दैट इज कॉल्ड एन ऑर्गन सिस्टम. जैसे हमारा नर्वस सिस्टम है, उसमें ब्रेन भी है, उसमें स्पाइनल कॉर्ड भी है, फिर उसमें नर्व्स भी है, नर्व्स पे एंड पे रिसेप्टर्स भी होते हैं फॉर सेंसेशन. सो डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द सिस्टम और डिफरेंट ऑर्गन्स विल परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस. ओके, सो दैट इज अ वेरी एडवांस्ड लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो आपको भी एनिमल्स में मिलेगा. ओके, बट सम एडवांस प्लेटी एलिमेंट्स में भी ये ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है. ओके, तो नाउ वी विल गो इनटू डिटेल्स ऑफ व्हाट इज सेलुलर, व्हाट इज टिश्यू, व्हाट इज ऑर्गन लेवल एंड ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ये तो पहले करेंगे सेलुलर लेवल. वन मिनट. ओके, सो द मोस्ट प्रिमिटिव एनिमल्स मतलब पोरीफेरा में यू विल सी सेल्युलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. रिमेम्बर हमने पहले किया था मोनेरा में प्रोटोप्लाज्मिक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, प्रोटिस्ट में प्रोटोप्लाज्मिक एंड ऑर्गेनल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है. नाउ वी आर गोइंग टू एनिमल्स. सो द लोएस्ट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स इज
सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. इसको वन मोर नेम दिया गया, दैट इज सेल्यूलर एग्रीगेट बॉडी प्लान. मतलब सेल्स सिर्फ एग्रीगेट होके एक एनिमल बना लेते हैं. दे आर नॉट ऑर्गेनाइज वेल टू फॉर्म आइदर टिश्यूज, ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम्स. दे आर सिंपली एन एग्रीगेट ऑफ सेल्स. सिर्फ सेल्स इकट्ठा होकर एनिमल बन जाता है, एंड दैट इज अ पोरीफेरल. ओके, सो द सिंपलेस्ट और द मोस्ट प्रिमिटिव एनिमल्स इज ओनली पैराजुआ, और पैराजुआ में एक ही ग्रुप है और फाइलम में, दैट इज फेरा. ओके, नाउ आई विल जस्ट एक्सप्लेन यू व्हाट इज पैराजुआ, एंड देन आई विल गो अहेड. अभी ये राइट साइड में आप अगर टेबल देखोगे, सॉरी ये चार्ट देखोगे, छोटा सा ब्लॉक, उसमें क्या दिया है, एनिमल्स आर मेटाजुआ. मेटाजुआ मींस एनिमल्स, मेटाफाइटा मींस प्लांट्स. तो मेटाजुआ की हम बात कर रहे हैं, एनिमल्स. अब मेटाजुआ एनिमल्स में दो ग्रुप होते हैं, वन इज द पैराजुआ, अनदर इज द यू मेटाजुआ. पैराजुआ इज अ वेरी स्मॉल ग्रुप, उसमें एक ही फाइलम है, दैट इज पोरीफेरा. एंड दे आर कंसिडर्ड पैरा, मतलब एनिमल्स से हटके, पैरा मीन्स बाजू में. सो दे आर नॉट ट्रू एनिमल्स. दे आर नॉट ट्रू एनिमल्स. ओके, वाई? बिकॉज उसमें टिश्यूज नहीं होते. इफ यू रिमेम्बर, हमने शुरुआत में फर्स्ट पेज जो किया था एनिमल्स के कैरेक्टरिस्टिक्स में बताया था कि एनिमल्स में कम से कम टिश्यूज होने चाहिए. तो पोरीफेरा में टिश्यूज नहीं होते, तो दे आर नॉट कंसिडर्ड ट्रू एनिमल्स. ओके, एंड दे हैव सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. इसके बाद, पोरीफेरा के बाद, फ्रॉम निडेरिया ऑनवर्ड्स, ऑल एनिमल्स में आपको मिनिमम टिश्यूज तो मिलेंगे, मतलब सेल्स तो मिलेंगे ही, लेकिन दे विल बी ऑर्गेनाइज इन टू फॉर्म डिफरेंट टिश्यूज, और अलग अलग टिश्यू अलग अलग काम करेंगे. सो ऑल ट्रू एनिमल्स विल हैव मिनिमम टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, सो दैट इज हाउ वी डिवाइड ऑल एनिमल्स इन टू टू ग्रुप्स. द फर्स्ट ग्रुप हैज ओनली वन फाइलम, दैट इज पैराजुआ. ऑल अदर एनिमल्स आर इंक्लूडेड इन द अदर ग्रुप, दैट इज यू मेटाजुआ. ठीक है, ओके, सो द सिंपलेस्ट एंड द मोस्ट प्रिमिटिव एनिमल्स, दैट इज पैराजुआ, सिंगल फाइलम पोरीफेरा. इट इज द लोएस्ट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. सेल्स आर इन लूज एग्रीगेट्स, दे डू नॉट फॉर्म टिश्यू. नाउ इसमें एक सेल नहीं होता, बहुत सारे सेल्स होते हैं और अलग अलग काम भी करते हैं. एनएस मतलब नर्वस सिस्टम. ओके, सो देर विल बी डिफरेंट सेल्स, लेकिन इंडिपेंडेंटली एक एक सेल जिंदा नहीं रह पाएगा, क्योंकि ऑर्गेनिज्म को जीने के लिए अलग अलग फंक्शंस चाहिए, और ये अलग अलग फंक्शंस विल बी डन बाय. सो देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स, एंड देर इज डिविजन ऑफ लेबर. मतलब अलग अलग सेल्स अलग अलग काम करेंगे, लेकिन देर इज नो कोऑर्डिनेशन बिटवीन द सेल. मतलब एक सेल को पता नहीं दूसरा सेल क्या कर रहा है. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. मतलब देर आर सेल्स विच डू डाइजेशन, देर आर अदर सेल्स विच डू एक्सक्रीशन. एक बार डाइजेशन को दूसरे सेल तक पहुंचा देता है, फिर वो दूसरे सेल ने एक्सक्रीशन किया कि नहीं, उसको फर्क नहीं पड़ता. सो देर इज नो कोऑर्डिनेशन ऑफ सेल्स, एंड दिस हैपन्स बिकॉज देर इज नो न्यूरल सिस्टम. है ना, हमने क्या बताया था, देर आर नो टिश्यूज इन पोरीफेरा, एंड नाउ वी आर सीइंग देर आर नो न्यूरल सिस्टम, नो नर्वस सिस्टम ऑल्सो. अगर नर्व्स नहीं है बिटवीन द सेल, सो दे विल नॉट नो वॉट वन सेल इज डूइंग एंड वॉट द अदर सेल इज डूइंग. ओके, सो दिस इज वॉट इज कॉल्ड सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. इसमें आप क्या बताओगे, द एनिमल इज इन द फॉर्म ऑफ लूज एग्रीगेट ऑफ सेल्स. सेल्स के नॉट एक्चुअली सर्वाइव इंडिपेंडेंटली, सो दे कम टूगेदर टू फॉर्म एन ऑर्गेनिजम्स. एंड साथ में आने के बाद दे विल डिफरेंशिएट इन टू डिफरेंट टाइप्स एंड फंक्शंस, सो दैट देर इज डिविजन ऑफ लेबर. अलग अलग सेल अलग अलग काम करेंगे, बट नर्वस सिस्टम नहीं है, इसलिए देर इज नो कोऑर्डिनेशन बिटवीन द सेल्स. तो यू रियलाइज के वो बिल्कुल ही स्टूपिड सा एनिमल है. आगे हम जाके देखेंगे कि ये ऐसा है तो भी हम उसे एनिमल क्यों बोलते हैं. ओके, बिकॉज पोरीफेरा में देर आर सर्टन सेल्स, स्पेशल साइज सेल्स, जिसमें फ्लैजेला होते हैं, और फ्लैजेला में मूवमेंट होता है. तो मल्टी सेल्यूलर
ऑर्गेनिज्म अगर मूवमेंट होता है तो हम उसको एनिमल में क्लासिफाई करते हैं, मतलब बायोलॉजिस्ट कंसिडर के मूवमेंट इज एन इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ एनिमल्स, अदरवाइज पॉलीफेरा बिल्कुल प्लांट जैसे दिखते हैं। ठीक, दूसरा वी विल सी दैट दे आर हेटरोट्रॉफिक, मीन दे के नॉट प्रोड्यूस देयर ओन फूड, देयर इज वन मोर क्वालिटी ऑफ पॉलीफेरा हेटरोट्रॉफिक, तो दैट इज वन मोर रीजन उसको एनिमल्स में डाला है। फिर हम देखेंगे उसके जो सेल्स होते हैं उसमें देयर इज नो सेल वॉल, मतलब एनिमल्स की तरह सिर्फ सेल मेम्ब्रेन्स होते हैं। सो देयर आर मेनी फीचर्स जैसे मल्टी सेलुलर हेटरोट्रॉफिक शोइंग मूवमेंट, और आगे देखेंगे इवन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, इसलिए उसको एनिमल बनाया है। लेकिन वो बिल्कुल स्टूपिड सा प्रिमिटिव एनिमल है, सिंपली एग्रीगेशन ऑफ सेल्स। ठीक है, सो दिस इज पॉलीफेरा। एक मिनट, नाउ द नेक्स्ट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, मतलब अगर आपको एडवांस होना है, इवॉल्व होना है, तो सिर्फ सेल से काम नहीं चलेगा, आपको टिश्यूज बनाने पड़ेंगे। मतलब क्या, द सेल्स परफॉर्मिंग द सेम फंक्शन, अगर एक एनिमल में मल्टीपल सेल्स है तो जो जो सेल सेम फंक्शन परफॉर्म करते हैं, सेल्स परफॉर्मिंग द सेम फंक्शन आर ऑर्गेनाइज, दे कम टूगेदर एंड फॉर्म टिश्यूज, एंड विच आर द फोर टिश्यूज, एपिथीलियम, सीटी मतलब कनेक्टिव टिश्यू, न्यूरल टिश्यू एंड मसल टिश्यू। ओके, नाउ द सेल्स विद इन द टिश्यूज आर वेल कोऑर्डिनेटेड, मतलब एक टिश्यू के अंदर एक ही तरह के सेल्स है, एंड दे हैव द सेम ओरिजिन, सेम फंक्शन एंड द सेम स्ट्रक्चर। तो जब वो इकट्ठा होते तो क्या होगा, एक सेल थोड़ा काम कर पाएगा, लेकिन दो सेल ज्यादा काम करेंगे, और बहुत सारे सेल इकट्ठा होंगे तो द फंक्शन विल बी एम्प्लीफाइड। So what is the importance of forming tissues? To amplify the function of individual cells. So that वो animal एक type का function करना है तो वो ज्यादा मात्रा में कर पाएगा। जैसे अगर हमारे stomach में सिर्फ एक cell है जो hydrochloric acid produce करता है तो कितना करेगा, थोड़ा सा। However, when you have many cells coming together and forming the glandular tissue of the stomach, तो आप देखोगे कि बहुत सारा acid produce हो सकता है। So that is called amplification of functions. Dusra, you will see that from this second phylum, matlab jo animals mein tissue level of organization hua, that means cnidaria onwards, usme nervous system bhi paida ho gaya. So some of the cells became like neurons. Ab cnidaria mein dekhoge ki nervous system bhi hai. Acha, abhi hamara time khatam hone wala hai. So right now I'm stopping here. Only assignment. ठीक है, only assignment करना है. And I will send you assignment. Maybe today you will not have an assignment. But notes आपके पास है, आप उसी में ये level of organization तक पढ़ लो. ठीक है, otherwise bye bye.